Are you ignoring your cough for weeks? Then you are doing it wrong. पेशेंट ऑफन से कि डॉक्टर साहब पहले तो बहुत हल्का सा कफ था, मैंने सोचा ठीक हो जाएगा, बट अब रोज़ रोज़ आने लगा है और रात में नींद भी नहीं आती। हम ज़्यादातर क्या करते हैं, इसे इग्नोर कर देते हैं। प्लीज़ स्टॉप राइट देयर। 2 या 3 हफ्ते से ज़्यादा होने वाला कफ नॉर्मल नहीं होता। कभी कभी ये एलर्जी, इन्फेक्शन, ब्रोंकाइटिस, एस्थमा और टीबी जैसी भी सीरियस कंडीशन हो सकती है। कफ सिरप लेना या सेल्फ मेडिकेशन करना प्रॉब्लम को छुपा सकता है बट रूट कॉज को नहीं। एज अ होम्योपैथिक डॉक्टर आई वुड से डोंट इग्नोर व्हाट योर बॉडी इज ट्राइंग टू टेल यू। कंसल्ट अ नियर बाय होम्योपैथिक फिजिशियन बिफोर इट टर्न्स इनटू समथिंग सीरियस, बिकॉज अर्ली डायग्नोसिस कैन सेव you from bigger problems later.